अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कैसे हैं जी? सब खैरियत से हैं। आज जी कुछ बर्ड्स जा रहे हैं मेरे होम टाउन जी, मियाँ वाली ईसा खैल जी। हसान भाई को ये कुछ पेयर जा रहे हैं। हसान भाई, विश यू बेस्ट ऑफ लक। सर, ये आपको मेरी तरफ से नीचे वाला पेयर एक गिफ्ट आ रहा है, सिर्फ इस वजह से कि आप मेरे शहर के हो, न्यू फैंसियर हो और ईसा खैल में रह के आप लव बर्ड का शौक कर रहे हो। ये आपको भाई की तरफ से गिफ्ट है। माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत पेयर्स हैं जी इनके। एक ऑफलाइन का पेयर है, एक क्रीमिनो और अल्बाइनो का पेयर है, और नीचे वाला एक पिशरी का पेयर भाई को मेरी तरफ से गिफ्ट है। हमेशा कहता हूँ टॉप क्वालिटी बर्ड्स लगाएं। पाकिस्तान के हर कोने से क्वालिटी लवर बंदा आपके पास खुद आएगा और आपका बर्ड जो है ना कभी नहीं रुकेगा। जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह हाफ़िज़।